जय हिंद, वंदे मातरम। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। कल दिल्ली में बहुत दुखद हादसा हुआ। दिल्ली रेड फोर्ट के पास बम ब्लास्ट हुआ I-20 कार में। तो ये वीडियो देखिए मोहित सर की, फिर बात करते हैं। किले के ऊपर जो बम ब्लास्ट हुआ है उसकी पूरी की पूरी कहानी, किसने किया था, कौन था, कैसे उसने किया, पूरी की पूरी कहानी सामने आ चुकी है। कहानी कैसे है, ये स्टार्ट होती है I-20 कार के साथ दिन में जो 3:19 के ऊपर भाई दिल्ली के अंदर आके खड़ी होती है, उधर लाल किले के पास पार्किंग के अंदर। उसके बाद 6:48 के ऊपर भाई वो कार वहां से निकलती है और 6:52 यानी 4 से 5 मिनट के बाद ट्रैफिक सिग्नल के ऊपर जब रेड लाइट आई हुई थी उस टाइम वो ब्लास्ट हो जाती है। उसके अंदर 3 लोग सवार थे और इसी ब्लास्ट की वजह से टोटल 10 लोग वहां पर मारे गए, जिनके चिथड़े के चिथड़े उठ गए थे, हाथ कहीं और, उंगलियां कहीं और, गर्दन कहीं और कटी हुई पड़ी है। बहुत बुरा हाल हुआ था। इसके पीछे का रीजन क्या, क्योंकि पहले तो बहुत सारे लोग अंदाजा लगाने लग रहे थे भाई क्या पता कि उस गाड़ी के अंदर CNG सिलेंडर वो फट गया, उसकी वजह से बम ब्लास्ट हुआ, लेकिन ऐसा नहीं था। उसके अंदर एक एक्सप्लोजन लेके जाया जाने लगे रहा था। एक्सप्लोजन का उधर समझते हो, जिसकी वजह से बम वगैरह जो फटते हैं वो उसके अंदर लेके जाया जाने लगे रहा था। और मे बी ये अंदाजा मारा जाने लग रहा है कि क्या पता उनको ये डर था भाई कहीं हम पकड़े ना जाए, इसलिए उन्होंने ब्लास्ट कर दिया। क्यों? क्योंकि इससे पहले कल सुबह की बात है, हरियाणा के फरीदाबाद के अंदर 2900 किलो का एक्सप्लोजन पकड़ा गया है, जिसके अंदर 300 से 400 किलो RDX था, जो कि बम ब्लास्ट के अंदर किया जाता है। इसके अलावा AK-47 राइफल और बहुत सारी चीजें पकड़ी जम्मू कश्मीर पुलिस ने हरियाणा के अंदर आके, ठीक है। और जिन बंदों के पास से पकड़ी है वो बंदे मुंबई भी जाके आए थे, यहाँ पर इस दिल्ली के अंदर भी गए थे और वो लखनऊ के अंदर भी गए थे। तो इन तीनों जगहों को हाई अलर्ट के ऊपर डाल दिया गया है कि हाँ भाई यहाँ पर इन फ्यूचर क्या पता और कुछ घटनाएं ना हो जाए, ठीक है। पूरे भारत के अंदर अलर्ट जारी कर दिया, हर एक स्टेट की पुलिस, मेनली जो दिल्ली, हरियाणा, यूपी, यहाँ की तो बहुत ज्यादा हाई अलर्ट के ऊपर है। इसके अलावा और भी, जैसे जिसकी गाड़ी प्रयोग हुई थी, एक सलमान नाम का लड़का था, हरियाणा के बहादुरगढ़ से उसको पकड़ा गया। उसने बोला मैंने तो बेच दी थी ये कार, उसने और कितने और मतलब इस टाइप से आगे आगे एक चैन बनती हो जाने लग रही है। और लास्ट में जो बंदा मिला है वो पुलवामा के अंदर एक व्यक्ति मिला जिसके नाम पर ये कार थी, ठीक है। जहां पर पुलवामा के अंदर अभी अटैक हुआ था अपने भारत के अंदर अप्रैल मई के अंदर, वही की एक कार थी, ठीक है जी। उसके बाद ये जो 3 आपको पीछे दिखाई देने लग रहे हैं, तीनों के तीनों थे डॉक्टर और ये पकड़े गए गुजरात से। इनकी प्लानिंग क्या थी, ये मतलब कि जो अपना कस्टर्ड ऑयल होता है उससे, मस्टर्ड नहीं, कस्टर्ड ऑयल होता है उससे पता नहीं क्या कुछ एक केमिकल तैयार करने लग रहे थे जहरीला, जिसको इनकी प्लानिंग थी जो मंदिर होता है, मंदिर के प्रसाद के अंदर हम इस केमिकल को मिला दे, ठीक, और हजारों की संख्या के अंदर लोग मर जाए। ये इनकी प्लानिंग थी। ये भी पकड़े गए हैं, यानी बल्क मात्रा के अंदर भाई लोग पकड़े जाने लग रहे हैं। अब आप खुद बताओ भाई, जब देश के अंदर खुद ही जो यहाँ के जो लोग हैं वही इन चीजों के अंदर आतंकवादी गतिविधियों के अंदर शुमार होंगे, तो फौजी क्या करेंगे यार बॉर्डर के ऊपर है? अंदर के लोग इसके अंदर शुमार है। अब जो ये ISI और ये जो एजेंसियां पाकिस्तान वाली, ठीक है, जो भी आतंकवादी संगठन है, ये देश के लोगों को पकड़ने लग रहे हैं दिल्ली में भाई। उम्मीद है आपने वीडियो देख ली होगी। तो ऐसे ऐसे लोग पनप रहे हैं हमारे देश में। तो बॉर्डर तो अगर एक तरह से अगर सेफ कर भी लिया तो अपनों से कैसे सेफ्टी मिलेगी बताइए। इसके लिए हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज को काम करना चाहिए और अच्छा बेहतर लोगों के बीच में अपने लोग रखें ताकि ऐसी वारदात ना हो पाए। और ना तो अभी मोदी जी का कोई बयान आया है, ना तो अमित शाह का आया है, ना तो रेखा गुप्ता का आया है। ये सब अपना बिजी थे बिहार इलेक्शंस में। बाकी आप लोग अपनी राय कमेंट में दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।